नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग गुरुज यूट्यूब चैनल में आइए आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आप फार्मिंग गुरुज यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। दोस्तों, इस वीडियो में एक नया फार्म बनाने से पहले पशु के लिए क्या क्या सुविधाएं होनी चाहिए, पशुपालन के जो 8 मुख्य नियम हैं, जो वैज्ञानिकों ने, डॉक्टर्स ने बड़े सर्वे करके जिनको निश्चित किया है कि ये 8 नियम यदि कोई पशु के लिए अपना लेता है तो इस व्यवसाय में मैं ये कह सकता हूँ कि किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है। तो दोस्तों, ये 8 नियम आप जाने। इन 8 नियमों को अपनाकर यदि हम पशुपालन करते हैं, पशु को अपने फार्म पर रखते हैं, तो निश्चित ही 100% प्रॉफिट का काम है। दोस्तों, पहला नियम है स्वच्छ हवा। पशु को स्वच्छ हवा की ज़रूरत है। जैसे हर जीव प्राणी को स्वच्छ हवा चाहिए, शुद्ध हवा चाहिए, ऐसे ही हमारे पशु को, पालतू पशु को भी शुद्ध हवा की ज़रूरत है। उसके लिए जो आप सामने देख रहे हैं, पशु का जिधर मुंह हो उधर से हवा आने जाने का रास्ता होना चाहिए, और साथ ही सर्दी गर्मी के थपेड़ों से भी उसे बचाने का प्रबंध करना चाहिए। तो दोस्तों, इस साइड में आप देख रहे हैं, लास्ट में जो जाली देख रहे हैं, इस तरह की जाली भी आप लगा सकते हैं, जो ये सामने अभी आपको दिखाई दे रही है। और दूसरी तरफ इन्होंने दरवाजे आधे आधे छोड़े हुए, दूसरी साइड भी शेड है। तो दोस्तों, पशु जहाँ बनता है वहाँ पर शुद्ध हवा आने का पूरा इंतज़ाम होना चाहिए। और इस साइड में आप जो ऊपर देख रहे हैं, सरकंडे जिनको बोलते हैं, ये लगाकर छत बनाई हुई है। सर्दी गर्मी में बड़ी सस्ती, सुंदर और टिकाऊ भी रहती है और ठंडी भी रहती है। तो दोस्तों, पहला जो नियम, पशु की पहली जो आवश्यकता, पशु को शुद्ध हवा चाहिए, स्वच्छ हवा चाहिए, इसका हमें बिल्कुल इंतज़ाम करना चाहिए। दूसरा नियम, पशु को शुद्ध पानी चाहिए, स्वच्छ पानी चाहिए, साफ पानी चाहिए। बहता हुआ पानी हम पशु को पिला सकते हैं, जो आपने नहर का दृश्य देखा। दूसरा, हम इस तरह भी पशु को पानी पिला सकते। पानी पशु को साफ चाहिए। पानी की क्वालिटी के ऊपर ही दूध की क्वांटिटी और क्वालिटी डिपेंड करती है। बहुत कुछ निर्भर करता है कि आपके पानी का स्वाद कैसा है, पशु को भाता है या नहीं भाता है। पानी जितना बढ़िया होगा, उसकी दूध की क्वालिटी और क्वांटिटी उसी पर निर्भर करेगी। तीसरा, पशु को संतुलित आहार चाहिए। दोस्तों, इसके ऊपर हमें एक यूनिवर्सिटी सर्टिफाइड फार्मूला बना चुके हैं, जो आप इस चैनल पर देख सकते हैं। कोई एक अनाज पशु की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता। एक बैलेंस्ड फीड पशु को चाहिए, ये उसकी अगली रिक्वायरमेंट थी। उसके बाद पशु की जो सबसे मुख्य रिक्वायरमेंट है, उसको चरागाह में चरना बड़ा पसंद रहता है, स्वच्छंद स्वच्छ रहना बड़ा पसंद रहता है, पशु को खुले में रहना बड़ा ही पसंद रहता है। तो यह भी इसकी एक बेसिक नीड है, एक ज़रूरत है कि वह खुले में चरे, चरागाह में चरे। और जहाँ चरागाह उपलब्ध नहीं है, वहाँ पर पशु को खुला छोड़ना ज़रूरी है। ये भी एक नियम है। पशु खुले में रहना पसंद करता है, बंद कर रहना उसे पसंद नहीं है। और अगला जो नियम है, साफ सफाई, स्वच्छता। जिन डेयरी में, जिन जगह पर स्वच्छता की कमी रहती है, सफाई की कमी रहती है, दोस्तों, वहाँ पशु अपने पीक पर दूध नहीं दे पाते हैं और उनका स्वास्थ्य भी निरंतर खराब होता रहता है। पशु को सफाई सबसे ज़्यादा पसंद है। वैज्ञानिकों ने रिसर्च किया है कि जो पशु खुले में रहते हैं, जैसे मनुष्य को अपने मलमूत्र के पास रहना पसंद नहीं है, ठीक उसी प्रकार पशु भी, जो पशु खुले में रहते हैं, जहाँ मल त्याग करते हैं, तुरंत उठकर दूसरे स्थान पर चल देते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार ये बात दर्शाती है कि पशु को स्वच्छता भी बहुत ज़रूरी है, सफाई बहुत पसंद है। उसके बाद परिश्रम, उचित श्रम करने का अवसर पशु को मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम बहुत भाग दौड़ उसकी कराएं। वो जितना चाहे हिले डुले टहले, जितना परिश्रम वो करना चाहे उतना परिश्रम वो कर सके, ऐसी व्यवस्था पशु के लिए हमें करनी पड़ेगी। ये पशु की ज़रूरत है। उसके बाद सनलाइट, सूर्य का प्रकाश। दोस्तों, ये भी पशु की एक मुख्य आवश्यकता है। डेयरियों में आप देखते होंगे, विशेषकर भैंस की चमड़ी का रंग लाल हो जाता है। सूर्य का प्रकाश भी इसकी एक बेसिक नीड है, बहुत ही ज़रूरी है। और उसके बाद दोस्तों, पशु को चाहिए पूर्ण आराम। वो जितना आराम करना चाहे उतने आराम की उसको व्यवस्था। तो दोस्तों, ये 8 नियम थे। कोई भी पशुपालक इन 8 नियमों को अपनाकर यदि पशु अपने फार्म पर रखता है तो निश्चित ही है प्रॉफिट का व्यवसाय है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।